तब वोट देगा। पहले जमीन नहीं देगा। अब पहले जमीन नहीं देगा, वैसे सब सरकार कर रहे हैं, वोट दे देते हैं, वोट ले लेकर के घर में सो जाते हैं। गरीब को आया थर पर कर रहे हैं। किसी को जब में पानी फेंकने जाते हैं उसलिए बोले हैं, सड़क पर जाने नहीं देते हैं। कौन सड़क पर नहीं जाने देता है? रोड पर जो बोलते हम लोग को हैं दिक्कत होता है, झड़ा पेशाब करने में बाल बच्चा को रोड बगल से बैठाते हैं, उसलिए बोलते हैं। टॉयलेट का पैसा नहीं मिला है? नहीं, पूछ के पैसा नहीं मिले। अप्लाई किया? कौन? हाँ, अप्लाई भी किए हैं। मुखिया कौन है? गांव का मुखिया सत्यनारायण मुखिया, बिशनपुर पंचायत से हम लोग बोल रहे हैं। तो आपको जब